दिल के कोने से एक आवाज़ आती है, हमें हर पल आपकी याद आती है। दिल पूछता है बार बार हमसे कि जिन्हें हम इतना याद करते हैं, क्या कभी उन्हें भी हमारी याद आती है। जिसकी आरज़ू थी वो दिलबर न मिला, बरसों जिसका इंतज़ार किया वो हंसी पल न मिला। अजीब खेल है ये मोहब्बत का जनाब, अजीब खेल है ये मोहब्बत का जनाब, किसी को हम न मिले तो कोई हमें न मिला। तेरी एक हंसी पर यह दिल कुर्बान कर जाऊं, ऐतराज ना हो अगर तो तेरा दिल चुरा ले जाऊं। न बहने दूं कभी इन आँखों से आंसू, न बहने दूं कभी इन आँखों से आंसू, तू कहे तो तेरे सारे सितम मैं सह जाऊं। कागज पर कुछ लिखा होता तो मिटा देते, किया होता सौदा तो कीमत चुका देते। कैसे भुला दूं तुझे ओ याद आने वाले, कैसे भुला दूं तुझे ओ याद आने वाले, अगर देखा होता सपना तो भुला देते। बरसी थी आंखें जिसकी याद में बरसात की तरह, वो भी बदल गए मेरे हालात की तरह। हाल जीते जी कोई पूछता ही नहीं, फिर मौत पर क्यों आते हैं सभी बारात की तरह। ना जीने की खुशी है ना मरने का गम, बस तुमसे मिलने की दुआ करते हैं। जीते हैं इसी आस पर कि एक दिन तुम आओगे, मरते इसलिए नहीं क्योंकि तुम अकेले रह जाओगे। प्यारे दोस्तों, अगर शायरी की एक लाइन भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के पास शेयर करिए और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ का आनंद आप आसानी से उठा सको। वीडियो को फुल वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।